नाद का डमरू ये उत्सव का प्रतीक है। जंगल में रहो चाहे बस्ती में, जहां भी रहो रहो प्यारे अपनी मस्ती में। शमशान में रह करके भी महादेव खुश रहते हैं महाराज। और कुछ कुछ लोगों की आदत होती है हर स्थिति में दुखी रहने की। हर स्थिति में उनको कुछ भी दो वो हमेशा रोते ही रहेंगे, क्योंकि रोना उनकी आदत है, रोना उनका स्वभाव है, उनका संबंध रोने से है। किसी भी हालत में वो रोएंगे। अब किसी का घर छोटा है ना तो उसीलिए रोएंगे कि हमारा घर बहुत छोटा है, दो चार मेहमान ज्यादा आ जाए तो व्यवस्था नहीं हो पाती, घर बहुत छोटा है इसीलिए रोएंगे। अच्छा, उनको अब छोटे घर से निकाल करके बड़े घर में ले जाओ ना तब भी रोएंगे। अब पूछा जाए अब क्यों रो रहे हो तो बोले इतना बड़ा घर है कि सफाई का बड़ा टेंशन है, यानी तब भी रोएंगे। यानी उनका संबंध रोने से है। किसी किसी की आदत ही होती है रोना, लेकिन शिव स्वरूप से, शिव महापुराण से हमको ये समझना पड़ेगा कि चाहे मान मिले चाहे अपमान मिले, चाहे उन्नति मिले चाहे अवन्नति मिले, चाहे लाभ हो चाहे हानि हो, चाहे पुरस्कार मिले चाहे तिरस्कार मिले, चाहे सहयोग हो चाहे वियोग हो, लेकिन हमारे चेहरे की मुस्कुराहट कम नहीं होनी चाहिए। एक अभिभावक अपने बच्चे की शिकायत लेकर के आ गए और वो बता रहे थे कि पता नहीं हमारी बच्ची कौन से मिट्टी से बनी है। पूछा क्यों, क्या हो गया? तो उसके माता पिता बता रहे थे कि जब हम इसको डांट लगाते हैं ना तो ये अपने आप को कमरे में बंद करवा लेती है, तो हम डर जाते हैं कि कहीं कुछ गड़बड़ी ना कर ले। लेकिन बाद में जब खिड़की से झांक करके देखते हैं ना तो ये अंदर खूब डांस कर रही होती है। तो इसको बाहर बुला के पूछते तो अंदर क्या कर रही थी, तो कहती कि मैं तुम लोगों को चिढ़ा रही थी कि तुम्हारे डांटने के बाद भी मेरे खुशी में कमी नहीं आई, मेरे आनंद में कमी नहीं आई। उसके माता पिता बता रहे थे, बोले इसकी छोटी बहन इसका हिस्सा छीन के खा जाती है और ये थोड़ा खा के भी खुश हो जाती है, पता नहीं कौन से मिट्टी से बनी है। तो वो बनी है मस्ती के मिट्टी से, और वो मस्ती सबके अंदर होनी चाहिए। हमेशा खुश रहो, जो मिला है जितना मिला है उतने में प्रसन्न रहना हमको आ जाए, धन्यवाद करना हमको आ जाए। शिकायत करते रहोगे ना तो जिंदगी जीना मुश्किल हो जाएगा महाराज। कुछ लोग कहते हैं हमको 10,000 मिल जाए तो उस दिन हम हंसेंगे। तो आपको क्या लगता है जिस दिन 10,000 मिलेंगे उस दिन हंस दोगे? नहीं, जिस दिन 10,000 मिलेंगे ना उस दिन यही कहोगे कि भगवान महंगाई का बड़ा जमाना है, 10,000 से क्या होगा, देना है तो 20,000 दो। तो क्या 20,000 मिल जाएंगे तो खुश हो जाओगे? उस दिन 40,000 मांगोगे फिर भी खुश नहीं होगे। जितना है उतने में प्रसन्न रहना हमको आ जाए। और अब देखो तो जिंदगी में खुशियां भी बूंद बूंद करके ही आती है, छोटी छोटी खुशियां ही आती है, उनको समेटना हमको आ जाना चाहिए। आसमान से भी जब बारिश होती है ना तो ऊपर से नदियां तो नहीं गिरती, बारिश भी बूंद बूंद करके ही होती है, लेकिन जब उस बूंद को आप समेट लो तो वही समुद्र बन जाता है, सागर बन जाता है। उसी तरह से आपकी जिंदगी में भी खुशियां बूंद बूंद करके आएगी। उन खुशियों को समेटना सीख जाओ तो आपका जीवन भी एक ना एक दिन आनंद सागर बन जाएगा, आपका जीवन भी खुशहाल हो जाएगा, प्रसन्न रहेगा, हमेशा खुश हो। शर्तों में जिंदगी जियोगे कि मेरा भाई मेरा साथ देता तो मैं खुश हो जाता, मेरे बच्चे मेरी बात को मानते तो मैं खुश हो जाता, मेरी पत्नी मेरी बात को समझती तो मैं खुश हो जाता। शर्तों में जिंदगी मत जियो, जो मिला है जितना मिला है उतने में प्रसन्न है। आपको पता है जो बड़े लोग होते हैं ना वो बच्चों को बहुत कुछ सिखाते रहते हैं, बच्चों को सिखाएंगे ऐसा करो ऐसा मत करो, ऐसा करो ऐसा मत करो। लेकिन बड़ों को एक चीज बच्चों से सीखनी चाहिए, क्या? बच्चे हमेशा प्रसन्न रहते हैं और वो चीज बड़ों ने सीखनी चाहिए। आप देखो साल 2 साल के बच्चों को तो आपको पता लगेगा बच्चा बिना चुटकुले के हंसता है। जो छोटे छोटे बच्चे होते हैं ना उनको किसी कारण की जरूरत नहीं होती, उनको किसी वजह की जरूरत नहीं होती, उनको किसी चुटकुले की जरूरत नहीं होती। जो छोटे से बच्चे होते हैं ना वो तो हंसते रहते हैं। कहते एक छोटा बच्चा एक दिन में 326 बार हंसता है। छोटा सा बच्चा एक दिन में 326 बार हंसता है। और दुनिया में कुछ बड़े लोग होते हैं कि 326 दिन में एक बार हंसते हैं, 326 दिन में एक बार हंसते हैं। तो इतने डरावने लगते हैं कि भाई तू ना ही हंसे तो ही ठीक है। हंसता हुआ आदमी ज्यादा अच्छा लगता है ना, इसलिए हमेशा हंसते रहना चाहिए। हंसते हुए आदमी की फोटो भी अच्छी आती है महाराज।
इसलिए फोटो खींचने वाले भैया भी फोटो खींचने से पहले एक बार बोलते जरूर है, क्या भैया जी स्माइल, क्योंकि हंसते हुए आदमी की फोटो अच्छी आती है। इसलिए हमेशा हंसते रहो, हमेशा हंसते रहो, और पतंजलि कोलगेट से दांत घिसते रहो, और हमेशा हंसते रहो, खुश रहो, आनंद में रहो।